क्या आपने कभी नीले लावे की ज्वालामुखी के बारे में सुना है? चलिए मैं आज आपको बताता हूँ। दरअसल इस दुनिया में इकलौती एक ज्वालामुखी है। वो इंडोनेशिया के काबा अजैन इलाके में है और उससे नीला लावा निकलता है और रात के समय में उससे एक अजीब तरह की लाइट निकलती है। वैज्ञानिकों का मानना है कि इसमें सल्फ्यूरिक गैस है। इसकी वजह से इस ज्वालामुखी में अलग अलग तरह के रिएक्शंस होती हैं और इसी वजह से इससे नीला लावा निकलता है। इस फैक्ट के बारे में जानकर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक जरूर करें।